ऐसा जानवर जो अंतरिक्ष में भी जिंदा रह सकता है, जमीन पर भी जिंदा रह सकता है, पानी में भी जिंदा रह सकता है, बर्फ में भी जिंदा रह सकता है, ज्वालामुखी में भी जिंदा रह सकता है, बिना पानी के भी जिंदा रह सकता है, यहाँ तक कि बिना ऑक्सीजन के भी जिंदा रह सकता है। वैक्यूम में भी उसे कुछ नहीं होता, सूरज की खतरनाक रेडिएशन से भी कुछ नहीं होता। और जितने भी मार्स एक्सटिंक्शन हुए हैं जिसमें डायनासोर भी मर गए थे, उसमें भी ये एनिमल जिंदा बच गया था। इसका नाम टार्डिग्रेड है। इसका साइज 0.5 mm से लेकर 1.2 mm तक होता है। 2007 में इन्हें ऑर्बिट में ले जाकर वैक्यूम में एक्सपोज किया गया था, उसमें भी ये जिंदा बच गए थे। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि ये कभी नहीं मरते। इनकी जिंदगी नॉर्मली 3 से 30 महीने तक ही